हम निकले थे विला में वॉक करने के लिए। हमें वहाँ पे एक मिल गया डॉग। वो हमें दौड़ा दौड़ा कर परेशान करने लगा। हमें लगा शायद वो काट लेगा हम सबको नए देखकर, और बहुत चीखने चिल्लाने लगे। हम भी, सना तो बिल्कुल चिल्ला चिल्ला के रोने लगी। तो फिर हमें एहसास हुआ शायद उसको भूख लगी थी। फिर हमें उसके दुकान से एक बिस्किट लाया, और बिस्किट के लिए वो बच्चों को जैसा हमारे पास वो दौड़ कर आ गया। फिर वो ऐसे खाया जैसे काफ़ी दिनों से भूखा था बेचारा। तो हम बेजुबान की इशारे हम नहीं समझते हैं। वो तो बड़ा ही प्यारा डॉग था, उससे हमारी हो गई दोस्ती। और चलिए बाय बाय।